क्या आप जानते हो कि उबासियां लेने से आपकी बॉडी को क्या फायदा होता है? एक्चुअली जब आप थक जाते हो या बोर हो जाते हो तब आपका दिमाग थोड़ा सा स्लो डाउन होने लगता है और तभी आपको उबासी आती है, जिसे इंग्लिश में यौन कहा जाता है। बेसिकली उबासी के जरिए आपका जिस्म ऑटोमेटिकली एक गहरी सांस लेने लगता है और इस डीप ब्रीथ से दिमाग तक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन पहुंचती है और दिमाग थोड़ा सा फ्रेश होने लगता है। यानी उबासी लेना सिर्फ थकान की निशानी नहीं बल्कि एक ब्रेन रिफ्रेश मैकेनिज्म है। अपनी नॉलेज बढ़ानी है तो सब्सक्राइब कर दें।